हेलो एवरीवन, वेलकम टू द यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आरआरबी एनटीपीसी एग्ज़ाम से जुड़ी एक आरटीआई मुझे प्राप्त हुई है फ्रेंड्स। उसके बारे में इंफॉर्मेशन डिस्कस करेंगे। ये आरटीआई जो है फ्रेंड्स, किसी छात्र ने लगाया था और मुझे टेलीग्राम पे सेंड किया है। उसी के बारे में इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। साथ ही इस आरटीआई में क्या क्या है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। टाइपिंग टेस्ट कब होगा इसके बारे में जानकारी है। साथ ही फ्रेंड्स, एनटीपीसी लेवल 2-3 का रिजल्ट कब आएगा वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। सारी इन्फॉर्मेशन डिस्कस करेंगे। सिर्फ वीडियो को एंड तक के देखना। और अगर आपने अभी तक के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना। तो चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन। उससे पहले बात कर लेते हैं फ्रेंड टेक्स्ट बुक की टेस्ट सीरीज के बारे में। जो ऑफर ईयरली शुरू था फ्रेंड्स, अभी उसे 18 महीने के लिए कर दिया गया है। वीकेंड तक के यानी आज ही के दिन तक के ये ऑफर लागू होगा फ्रेंड्स। 499 की पास आपको 375 रुपये में मिलने वाली है फ्रेंड्स। इन्फो कूपन कोड आपको सिर्फ यूज करना है और 124 रुपये का आपको ऑफ मिलेगा। इन्फो कूपन कोड यूज करना है फ्रेंड्स, ये बात आप नोट कर लो। और 560 प्लस एग्जाम से ज्यादा मौका यहाँ पे अवेलेबल है। और आज ही के दिन के लिए सिर्फ यहाँ पे 18 महीने के लिए आपको मिल रहा है फ्रेंड। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, 18 महीने के लिए आप पास परचेस कर सकते हैं। इन्फो कूपन कोड यूज करना। चलिए फ्रेंड्स, ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ से आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये आरटीआई हमारे पास प्राप्त हुई है। एक बात मैं आपको बता दूं, ये आरटीआई मैंने नहीं लगाई थी, किसी छात्र ने लगाई थी और उसने मुझे टेलीग्राम पे सेंड किया है। इसलिए आरटीआई का क्रेडिट उसे जाता है। साथ ही फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या इन्फॉर्मेशन इसमें पूछी गई थी उसके बारे में बात कर लेते हैं। जैसा मुझे छात्र ने बताया है, उसमें ये बोला है कि हमने इसमें जो आरटीआई में जानकारी पूछी थी वो ये पूछी थी कि भाई टाइपिंग टेस्ट कब होगा, रिजल्ट कब आएगा, ऐसे इसकी रिगार्डिंग इन्होंने 3-4 क्वेश्चंस पूछे थे। तो सारी इन्फॉर्मेशन इन्होंने इसमें दी है। कुछ के क्वेश्चंस के रिप्लाई नहीं भी दिए है, बता दिया है कि हम नहीं बता सकते, और कुछ के रिप्लाई दिए भी है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। और उससे पहले कब की आरटीआई उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो ये जो आरटीआई लगाई गई थी फ्रेंड्स 27/6/2022, यानी फ्रेंड्स जो आरटीआई फिल की गई थी 27/6/2022 यानी 27 जून को ये आरटीआई फिल की गई थी। और उसी दिन यहाँ पे रिप्लाई आ गया है। आप बोल रहे होंगे आप कि सर एक ही दिन में रिप्लाई कैसा आया है। तो फ्रेंड्स, आप आरआरबी चेन्नई को अगर आरटीआई फिल करते हैं तो यहाँ पे जो है फ्रेंड्स, अगर चेन्नई एक ही जबकि में यहाँ पे रिप्लाई दे देता है। बहुत से आरआरबी ऐसे हैं फ्रेंड्स, बहुत ही फास्ट यहाँ पे रिप्लाई देते हैं, लेकिन रिप्लाई रिप्लाई में कुछ जानकारी नहीं देते। बस जो भी उनके पास नोटेड जवाब रहता है वही जवाब वो दे देते हैं फ्रेंड्स। इसलिए इन्होंने भी वैसी किया है। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ क्या रिप्लाई इन्होंने दिया है करके। तो रिप्लाई में इन्होंने बोला है, डेट ऑफ एक्शन भी आप देख सकते हैं यहाँ से। रिप्लाई में इन्होंने बोला है, क्वेश्चंस बोला है आरआरबी चेन्नई। आगे इन्होंने बोला एग्जाम प्रोसेस इज गोइंग ऑन, एग्जाम विल बी टेंटेटिवली कमांड फ्रॉम जुलाई 2022। यहाँ पे जो है फ्रेंड्स, यहाँ पे एग्जाम बोला है इन्होंने। तो इन्होंने जो मुझे आरटीआई सेंड किया है, उन्होंने ये बोला है कि भाई ये हमने क्वेश्चंस पूछा है करके। आप हो सकता है जिसने मुझे ये आरटीआई सेंड की है उसने ये आरटीआई नहीं फिल की हो, दूसरे ने की हो, उसे किसी ने सेंड किया हो। उसने मुझे ये बता करके सेंड किया है कि सर इसमें जो है जानकारी ये पूछी गई थी कि भाई आपका जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो कब होगा। तो उसके रिगार्डिंग इन्होंने ये इन्फॉर्मेशन दिया है कि कमांड फ्रॉम जुलाई 2022 प्लीज ऑफिशियल वेबसाइट आरआरबी। इस तरीके से यहाँ पे इन्होंने बोला है, भोपाल ऑल द इन्फॉर्मेशन अवेलेबल ऑन द लेटेस्ट रेगुलरली अपलोडेड बाय द वेबसाइट। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से इन्होंने इन्फॉर्मेशन दी है, वो लड़का बता रहा था। साथ ही फ्रेंड्स, यहाँ पे अब ये हम नहीं मान करके चल सकते कि जुलाई में टाइपिंग टेस्ट होगा करके। इन्होंने तो बोल दिया है, लेकिन जुलाई में क्यों नहीं होगा फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, अभी तक के रिजल्ट जारी नहीं हुआ है। अगर रिजल्ट यहाँ पे मिड जुलाई तक के जारी भी होता है फ्रेंड्स, अगर 15 जुलाई तक के रिजल्ट आ भी जाता है तो लगभग आपको मैं मान करके चल सकता हूँ कि वहां से 1 से 1.25 महीना आपको टाइपिंग के लिए मिलेगा। यानी 1 महीना मिनिमम से मिनिमम आपको मिलेगा ही मिलेगा फ्रेंड्स। ग्रुप डी का जैसा कि अगस्त में 17, तो उससे पहले आपका हो सकता है कि अगस्त 17 से पहले आपका टाइपिंग टेस्ट हो जाए। तो इसलिए आप 1 महीना आप मान करके चल सकते हैं आपकी टाइपिंग टेस्ट जो होगा वो होगा यहाँ पे अगस्त में होगा मिड तक के फ्रेंड्स। और आपको पता ही है टाइपिंग टेस्ट जो है एक ही दिन में ऑल ओवर इंडिया में करा लिया जाएगा। मतलब जो भी आरआरबी के रिजल्ट आ जाएगी, जैसा कि आपको पता ही है लगभग 20 आरआरबी के यहाँ पे एग्जाम कंप्लीट हो चुके हैं सीबीडी 2 के। उसमें से भी यहाँ पे फ्रेंड्स एक आरआरबी अभी बचा हुआ, उसका कुछ ये नहीं है फ्रेंड्स, क्योंकि आपको पता ही है आरआरबी वाइज एग्जाम है। इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। सभी के रिजल्ट अलग अलग आ सकते हैं। तो जैसे ही रिजल्ट आ जाते हैं फ्रेंड्स, जैसा कि हम एक एक्सपेक्टेशन मान करके चल रहे हैं कि मिड जुलाई तक के 15 से 20 जुलाई के बीच में आपका जो है लेवल 2, 3 और 5 का रिजल्ट आ जाएगा।
जैसे ही रिजल्ट आता है उसके विदिन 1 मंथ में आपका जो है फ्रेंड्स जो है टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा। जैसा कि आपको पता ही है लेवल 2 में टाइपिंग है और लेवल 5 में टाइपिंग है फ्रेंड्स। बाकी लेवल 3 में आपको टाइपिंग टेस्ट नहीं है, डायरेक्ट फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी। वो भी कब आएगी? सबों के साइको होने के बाद। एक बात मैं आपको बता दूं, सबसे पहले जो रिजल्ट आएगा फ्रेंड्स वो आएगा लेवल 6 का। जैसा कि आपने आरआरबी के चेयरमैन का भी वो मतलब स्टेटमेंट सुना होगा। साथ ही उससे पहले भी मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले लेवल 6 का आएगा। जो बच्चे लेवल 6 की पोस्ट ले लेंगे उनको कोई ज़रूरत नहीं दूसरी लिस्ट में उनका नाम आएगा, क्योंकि सबसे हाईएस्ट पोस्ट जिसे मिल जाएगी फ्रेंड्स वो फिर उसका वहाँ से मतलब वो क्लियर हो जाएगा। उसका मतलब कोई लिस्ट में फिर उसका कोई मतलब ये नहीं रिप्रेजेंटेशन नहीं बचेगा फ्रेंड्स। उसके बाद फिर लेवल 5 की बारी आएगी, फिर लेवल 5 का रिजल्ट आएगा। लेवल 5 में जो बच्चे सिलेक्ट हो जाएंगे नीचे की लेवल से उनका कोई लेना देना नहीं रहेगा। इसी तरीके से लेवल 4 की आएंगी और इसी तरीके से लेवल 3 और लास्ट में लेवल 2 का रिजल्ट आएगा। बच्चे कुछ जो एड ऑन होंगे वो यहाँ पर हो गए फ्रेंड्स, जो कट छट करके यहाँ पे सिलेक्ट नहीं हो पाओगे, यहाँ पर नहीं हो पाएंगे यहाँ पर, तो वो लेवल 2 में रहेंगे। इसलिए लेवल 2 का कट ऑफ सबसे ज़्यादा रहेगा, ये बात आप नोट कर लो। ये इन्फॉर्मेशन आपको बताना था और ये आरटीआई की मैं अभी भी पुष्टि नहीं कर पा रहा हूँ फ्रेंड्स। तो ये आप देख लेना, क्योंकि जो मुझे छात्र ने भेजा है देख करके उसी के हिसाब से मैंने आपको बताया है। फिर भी हम एक एक्सपेक्टेशन मैंने आपको बता दिया है कि अगस्त तक क्या आपका टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा। 1 महीने में आप प्रैक्टिस अच्छे से कर लीजिए, आपकी प्रैक्टिस कंप्लीट हो जाएगी। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को एंड करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। पास अगर परचेस नहीं की है अभी तक के तो परचेस कर सकते हैं। आज ही के दिन में इन्फो कूपन कोड डाल करके 18 महीने के पास आपको मिल जाएगी। चलिए वीडियो को एंड करते हैं। जय हिंद, जय भारत।